राहत साहेब, आपका फोन आया है, कृपया करके अपनी फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। राहत साहेब, आप कहाँ पे बिजी हैं? किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, सो कृपया करके फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। राहत साहब, आप कहाँ पे बिजी हैं? किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है, सो कृपया करके फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फोन कट जाएगा राहत साहब। So please pick up the call.